3 ऐसे जानवर जो दिखने में तो क्यूट हैं पर हैं बहुत खतरनाक। नंबर 3, इस जानवर का नाम स्लो लॉरिस है और देखने में ये बेहद ही क्यूट और खूबसूरत है, पर खतरा होने पर ये किसी की जान भी ले सकता है क्योंकि इसके बाइट में पॉइजन होता है। नंबर 2, पांडास दिखने में बेहद ही शांत जीव है और बहुत ही आलसी जीव भी, पर खतरा होने पे ये अपने एनिमी को इतनी बार काटा है जब तक कि वो मर ना जाए। सो द क्यूटेस्ट एनिमल नंबर 1, पोलार बियर। दे आर वेरी क्यूट बट दे आर वेरी डेंजरस फॉर अस। ये अपने प्रे को फॉलो करते हैं और फिर उसको मार देते हैं, लेकिन कभी कभी कुछ एनिमल्स क्या पूरे दिन कुत्ते की तरह घूमते रहता है? वो देख शर्मा जी के लौंडे को, बैंक में नौकरी करता है। और तू क्या करता है? दारू पीऊं मैं, दारू पिलावा तो बता दे। I got broads in Atlanta.